रेगुलर नोटिफिकेशंस के लिए सब्सक्राइब बटन और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। अगर बार बार हिचकी आती हो तो आजमाएं ये सभी नुस्खे। 1 गिलास गुनगुना पानी पीने से हिचकी दूर हो जाती है, या मूली के 3-4 पत्ते खाने से भी फायदा होता है। अदरक का रस, काली मिर्च और नींबू का रस मिलाकर चाटने से भी हिचकी बंद हो जाती है। 10 ग्राम तुलसी दल, 10 ग्राम काली मिर्च और 2 ग्राम छोटी इलायची को एक साथ पीसकर चूर्ण बनाएं। इसे 3-4 ग्राम की मात्रा में शहद के साथ चाटें। सोंठ को पानी में पीसकर सूंघने से हिचकी तुरंत बंद हो जाती है। मोर के पंख को जलाकर उसकी राख शहद में मिलाकर चाटने से हिचकी तुरंत दूर होती है। 3 चम्मच नींबू के रस में थोड़ा सा नमक मिलाकर पीने से हिचकी दूर हो जाती है, या फिर 2-3 लौंग चबाकर थोड़ा सा पानी पी लें। बड़ी इलायची को पीसकर रख लें। इसका थोड़ा थोड़ा चूर्ण मिश्री की चाशनी के साथ दिन में 3 बार चाटें। आंवला, देवदारू, सोंठ और पीपल सबको बराबर भाग में लेकर महीन चूर्ण बना लें। 2 ग्राम चूर्ण को प्रातः गुनगुने पानी के साथ लें। गाय के गर्म दूध में गाय का घी मिलाकर पीने से भी हिचकी बंद हो जाती है। यदि हिचकी बंद ना हो रही हो तो गेरू को आग पर भूनकर उसका 1 ग्राम चूर्ण 10 ग्राम शहद में मिलाकर चाटें। उड़द या आम के पत्ते चीलम में भरकर पीने से भी हिचकी बंद हो जाती है। अगर आपके जहन में कोई सवाल या परामर्श हो तो कमेंट जरूर करें। धन्यवाद।